हेलो गाइस, मैंने आपके साथ एक प्रोडक्ट शेयर करा था एक अपने स्किन केयर में। तो प्रोडक्ट था नेचर एसेंस का फेशियल एंटी पिगमेंटेशन सीरम 10% नियासिनामाइड। प्रोडक्ट मेरा खो गया था इसलिए वॉइस ओवर करना पड़ा मेरे को। और ये प्रोडक्ट सबसे बड़ी बात तो अफोर्डेबल कैटेगरी में आता है और साथ में ही बहुत अच्छा इसमें काम करता है। ये आपके फेस पे बहुत ही अच्छे से काम करता है। आपको जस्ट ट्वाइस अ डे इसे यूज़ करना है। और गाइज मेरा पिगमेंटेशन इतना लाइट हुआ है, बहुत लाइट हुआ है। और आप देख सकते हो यहाँ पे ये बिना मेकअप का सिर्फ मॉइस्चराइजर का है फेस पे, बाकी कुछ नहीं है। आप डेफिनेटली इसको ट्राई करो, मस्ट ट्राइड प्रोडक्ट है।